नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल एमएमसी समीम में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि मैं इससे पहले आपको 22 क्लास करा चुका हूं और अपनी लास्ट जो क्लास थी वो भाषा का इतिहास, बोली और लिपि और साहित्य से संबंधित थी। उसको भी आप देख लीजिए और उससे पहले जो भी वीडियो हैं आप उनको भी देख लीजिए। दोस्तों, इसमें अपन चर्चा करेंगे कि जो शब्द होते हैं, शब्द किसे कहते हैं और शब्द कितने प्रकार के होते हैं, शब्द कितने प्रकार के होते हैं। इस तरह से हम उत्पत्ति के आधार पर, अर्थ के आधार पर, रचना के आधार पर जितने भी शब्द होते हैं उनको पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखिए कि शब्द किसे कहते हैं। तो जैसे आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण होती है, यानी कि वर्ण के कोई इससे ज़्यादा टुकड़े हो नहीं सकते। वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। यदि हम वर्णों को आपस में जोड़ दें तो क्या बन जाता है, शब्द बन जाता है। उनका सार्थक समूह होना चाहिए। पर जैसे यहाँ पर एक उदाहरण दिया हुआ है, से धन रे धन ले, यानी कि से और रे और ले को आपस में जोड़ा तो क्या बना, सरल। यहाँ से, रे और ले वर्ण हैं जिनसे सरल शब्द बना है। शब्दों का अपना अर्थ होता है। यही शब्द जब वाक्यों में प्रयोग किए जाते हैं तो लिंग, वचन, कारक इत्यादि व्याकरणों के नियमों से बंद कर स्वतंत्र नहीं रह जाता है और पद बन जाता है। ठीक इसी प्रकार से जैसे इसमें बताया गया है कि श्याम खाना खाया, श्याम खाना खाया। अब अपने तीन जो शब्द हैं वो लिए, श्याम खाना खाया। अब इसका कोई अर्थ नहीं है, लेकिन श्याम का, खाना का और खाया का, इनका अलग अलग अर्थ जरूर है, लेकिन वाक्य के रूप में इसको देखा जाए तो इसका अर्थ नहीं निकलता है। ठीक है, अब देखते हैं ये तीनों स्वतंत्र शब्द हैं, यानी कि तीनों शब्द कैसे हैं, स्वतंत्र हैं, जिनका अपना अलग अलग अर्थ है, एक अलग अर्थ है। परंतु जब हम इन शब्दों का एक वाक्य में प्रयोग करेंगे तब शब्द हैं जो ये पद बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे, पद बन जाएंगे। अब तो ये स्वतंत्र रूप में है तो ये शब्द हैं। अब जब ये स्वतंत्र रूप में नहीं रहेंगे, जिसमें मैंने यहाँ बताया लिंग, वचन, कारक इत्यादि के व्याकरण के नियमों से बंद हो जाएंगे, तो ये स्वतंत्र नहीं रहेंगे तो क्या बन जाएंगे, पद बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे, पद बन जाएंगे। अब देखो यहाँ पर जैसे श्याम ने खाना खाया, अब हमने यहाँ पर ने जोड़ दिया। क्या जोड़ दिया, ने। तो यहाँ पर कर्ता ने, यानी कर्ता वाला कारक हमने जोड़ दिया है। इस वाक्य में ने कारक द्वारा शब्द आपस में जुड़कर पद बन गए हैं। क्या बन गए हैं, पद बन गए हैं। और मैंने आपको बताया था एक वीडियो में पदबंध के बारे में, जो अपने रीट की परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और भी एग्जाम में आते हैं। तो पदबंध भी ऐसे ही होते हैं, पद बन जाते हैं। और पद जब समूह बन जाते हैं पदों का, उसे जब एक संज्ञा के रूप में, सर्वनाम के रूप में, विशेषण के रूप में, क्रिया विशेषण के रूप में जब आ जाते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं, पदबंध कह देते हैं। तो आपको पता लग गया होगा कि जो स्वतंत्र रूप में होता है, वर्णों के सार्थक समूह होता है, वो शब्द होता है। और जब वो शब्द स्वतंत्र ना रहकर लिंग, वचन, कारक के अनुसार, लिंग, वचन, कारक के अनुसार अपनी स्वतंत्रता खो देते हैं और एक वाक्य का निर्माण कर देते हैं, तो वो स्वतंत्र ना रहकर पद नहीं रहते, वो क्या बन जाते हैं, वो शब्द नहीं रहते, वो क्या बन जाते हैं, पद बन जाते हैं। तो देखते हैं दोस्तों, जो शब्द हैं उनके प्रकार, और जो शब्द हैं उनके प्रकार हम सबसे पहले पढ़ते हैं उत्पत्ति के आधार पर। शब्दों के जो प्रकार हैं वो हम सबसे पहले पढ़ते हैं उत्पत्ति के आधार पर। अब उत्पत्ति के आधार पर मैंने आपको एक वीडियो तत्सम और तद्भव से संबंधित बनाई थी, उसको भी आप देख लीजिए। ये थोड़ा मैं शॉर्टकट बताऊंगा, वहां पर मैंने पूर्ण रूप से आपको बताया था। एक ट्रिक्स के माध्यम से मैंने आपको 6-7 ट्रिक्स वहां बताई थी, जिसके माध्यम से हम तत्सम और तद्भव में पहचान कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप जरूर इस वीडियो को देख लें। उसको देखने के बाद आप कोई भी कंपटीशन में तत्सम तद्भव से संबंधित गलती नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों, थोड़ा सा यहाँ भी विचार कर लेते हैं, क्योंकि हम शब्द विचार पढ़ रहे हैं। तो शब्दों के प्रकार में उत्पत्ति के आधार पर 4 प्रकार के होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज। तो देखते हैं सबसे पहले तत्सम। तो मैंने वहां भी बताया था कि तत्सम वो शब्द होते हैं जो संस्कृत भाषा से
हिंदी में बिना किसी परिवर्तन के ले लिए गए हैं तत्सम शब्द कहलाते हैं। जैसे अग्नि, क्षेत्र, वायु, ऊपर और रात्रि, सूर्य आदि। इस तरह से ये सब क्या हैं, तत्सम शब्द हैं। जैसे अग्नि का आग हो जाएगा तो तद्भव शब्द हो जाएगा। इसी प्रकार क्षेत्र का खेत हो जाएगा, वायु का हवा हो जाएगा। इस तरह से आपको ध्यान रखना है। ऐसे हम देखें तद्भव। अब तद्भव का मतलब क्या है कि जो शब्द रूप बदलने के बाद संस्कृत से हिंदी में आए हैं वो तद्भव शब्द कहलाते हैं। जैसे मैंने वहां भी बताया था कि जैसे मैंने आपको बताया था तत्सम में भी कि जो अग्नि है उसका तद्भव आग होगा, क्षेत्र का खेत होगा, रात्रि का रात होगा और सूर्य का सूरज होगा। तो इस तरह से है। तो ये सब क्या है, तद्भव हैं। आग, खेत, रात और सूरज, यानी कि जो संस्कृत में कुछ बदलाव करके हिंदी में प्रयोग किए जा रहे हैं। देशज शब्द देखें तो देशज में देखो क्या बताया गया है कि जो शब्द क्षेत्रीय प्रभाव के कारण परिस्थिति व आवश्यकता अनुसार बनकर परिचलित हो गए हैं वो देशज शब्द कहलाते हैं। जैसे पगड़ी, गाड़ी, थैला, पेट, खटखटाना। तो दोस्तों ये कोई क्षेत्रीय बोली हैं, उनके शब्द हैं। तो वो सब क्या कहलाते हैं, देशज शब्द कहलाते हैं। इसी तरह से हम देखते हैं विदेशी या विदेशज शब्द। विदेशी जातियों के संपर्क से, नाम से पता चल रहा है कि विदेश से संबंधित है। विदेशी जातियों के संपर्क से उनकी भाषा के बहुत से शब्द हिंदी में प्रयुक्त होने लगे हैं। ऐसे शब्द विदेशी या विदेशी शब्द कहलाते हैं। जैसे स्कूल, अनार, आम, कैंची, अनार, पुलिस, टेलीफोन, रिक्शा आदि। ऐसे कुछ विदेशी शब्दों की सूची नीचे दी जा रही है, जिसको आप थोड़ा सा देख लीजिए। जैसे अंग्रेजी के शब्द हैं, अंग्रेजी के शब्द कॉलेज, पेंसिल, रेडियो, टेलीविजन, डॉक्टर, लेटर बॉक्स और पेन, और टिकट, मशीन, सिगरेट, साइकिल, बोतल, डॉक्टर, स्कूल आदि। तो इस तरह से क्या है, अंग्रेजी के शब्द हैं। फारसी के देखें तो इसमें बताया हुआ है अनार, चश्मा, जमींदार, दुकानदार, दरबार, नमक, नमूना, बीमार, बर्फ, रुमाल, आदमी, चुगलखोर, गंदगी, चापलूसी आदि। अरबी का देखें तो औलाद, अमीर, कत्ल, कलम, कानून, खत, फकीर, रिश्वत, औरत, कैदी, मालिक, गरीब आदि। तुर्की का देखें तो कैंची, चाकू, तोप, बारूद, लाश, दरोगा, बहादुर आदि। पुर्तगाली का देखें तो अचार, आलपिन, कारतूस, गमला, चाबी, तिजोरी, तौलिया, फीता, साबुन, तंबाकू, कॉफी, कमीज और आदि। तो इस तरह से मैं कुछ आपको बता रहा हूं जिनको आप थोड़ा आपकी कॉपी में भी नोट कर सकते हैं, इनका स्क्रीनशॉट लेकर। फ्रांसीसी हैं पुलिस, कार्टून, इंजीनियर, कर्फ्यू, बिगुल आदि। चीनी, तूफान, लीची, चाय, पटाखा। यूनान में देखें तो टेलीफोन, टेलीग्राफ, एटम, डेल्टा आदि। तो इस तरह से ये हैं। ऐसे अपन जापानी का देखें तो रिक्शा और डच का देखें तो बम। तो इस तरह से दोस्तों उत्पत्ति के आधार पर अपने कुछ शब्द थे जो मैंने आपको बताए थे। 4 प्रकार के शब्द, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। अब अपन देखते हैं कुछ अन्य शब्द या रचना के आधार पर शब्दों की प्रक्रिया आधार पर रचना प्रक्रिया के आधार पर हिंदी भाषा में 3 प्रकार के शब्द मिलते हैं। रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द। दोस्तों ये शब्द जो मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, ये सब ही एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप ध्यान से सुनिए कि जो रचना के आधार पर होते हैं वो 3 प्रकार होते हैं। तीनों प्रकार को आप ध्यान से देख लेना, लिख लेना। रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द। नेक्स्ट देखते हैं रूढ़ शब्द। अब रूढ़ शब्द को देखें तो देखो रूढ़ शब्द क्या होता है। ये शब्द जो किसी व्यक्ति, स्थान, प्राणी, वस्तु के लिए तो दोस्तों इसमें ये विशिष्ट अर्थ में प्रचलित होते हैं, हो गए हैं, तो इनको रूढ़ शब्द कहते हैं। इन शब्दों की प्रक्रिया भी पूर्णतः ज्ञात नहीं होती, इनका अन्य अर्थ भी नहीं होता है।
इन शब्दों के टुकड़े करने पर भी इन टुकड़ों के स्वतंत्र अर्थ नहीं होते हैं। जैसे आप देख लीजिए, दूध, गाय, रोटी, दीपक, पेड़, पत्थर, देवता, आकाश, मेंढक, स्त्री। अब अपन इसका कोई से कभी शब्द का टुकड़ा करें तो उसका कोई स्वतंत्र अर्थ नहीं होगा। जैसे मान लो यहाँ दूध लिखा हुआ है, दू और प्लस में धय करते हैं हम, तो दू का और धय का अर्थ अलग अलग कुछ भी नहीं होता है। जब तक ये जुड़ते नहीं है, जब तक इनका कोई अर्थ नहीं होता है। इसी प्रकार से इसमें बताया हुआ है कि जो शब्द किसी व्यक्ति, स्थान और वस्तु के लिए कई वर्षों से प्रचलित में हैं और वो विशिष्ट अर्थ में प्रचलित हो गए हैं, रूढ़ शब्द कहलाते हैं। और इन शब्दों का पूर्णतः प्रक्रिया भी पूर्णतः ज्ञात नहीं होती है, इनका अर्थ भी नहीं होता है, अन्य अर्थ भी नहीं होता है, इन शब्दों के टुकड़े भी नहीं होते हैं। तो आप ये चीज ध्यान रख लेना कि रूढ़ शब्द में क्या क्या होता है। नेक्स्ट है यौगिक शब्द। यौगिक का मतलब योग से है, यानी कि वो जुड़े हुए होते हैं। जैसे आप देख लीजिए, यौगिक शब्द में मैं आपको यही बताऊंगा कि वो जुड़े हुए हैं। ये वो शब्द हैं जो दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बने हैं। योग माने जोड़ना। उन शब्दों का अपना पृथक अर्थ भी होता है, किंतु वे मिलकर अपने मूल शब्द से संबंधित या किसी अन्य अर्थ का भी बोध कराते हैं, यौगिक शब्द कहलाते हैं। अब देखिए आप, जो ये शब्द हैं वो समस्त संधि से बनते हैं या समास से बनते हैं, उपसर्ग लगकर, प्रत्यय लगकर भी यौगिक शब्द बन जाते हैं और वो शब्द यौगिक कहलाते हैं। जैसे विद्यालय, मैंने बताया विद्या और प्लस आल्य का क्या हुआ, यहाँ पर विद्या और आल्य का क्या हुआ, संधि हुआ। तो इस तरह से क्या है, ये विद्यालय संधि से संबंधित है। ऐसे प्रेम सागर, प्रतिदिन, प्रतिदिन में समास है। अब यही समास, दूध वाला, इसमें क्या है, प्रत्यय लग गया है वाला। राजमाता, ईश्वर प्रदत्त, राष्ट्रपति, महर्षि, कृष्णार्पण, चिड़ीमार। तो इस तरह से ये सब क्या है, संधि, समास, उपसर्ग और प्रत्यय से होते हैं, बने होते हैं। और ये क्या कहलाते हैं, यौगिक शब्द कहलाते हैं, यानी कि योग से बनते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर कहा गया था कि ये वो शब्द हैं जो दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बनते हैं। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, योग रूढ़ शब्द। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल आसानी से समझ आ जाएगा कि योग रूढ़ शब्द क्या होते हैं। तो योग रूढ़ शब्द में देखिए, योग रूढ़ शब्द वो शब्द होते हैं जिनमें योग भी होता है और रूढ़ता भी होती है। जैसे इसमें लिखा हुआ है कि ये वे यौगिक शब्द जिनका निर्माण पृथक पृथक अर्थ देने वाले शब्दों से, योग से होता है, तो इसलिए तो यौगिक कहलाएंगे। किंतु वे अपने द्वारा प्रतिपादित अनेक अर्थों में से किसी एक विशेष अर्थ के लिए प्रतिपादित होकर रूढ़ हो गए हैं, इसलिए ये रूढ़ कहलाते हैं। तो योग और रूढ़ मिलकर क्या बन जाएगा, युग रूढ़ शब्द बन जाएगा। ऐसे शब्दों को योग रूढ़ शब्द कहते हैं, जैसे पीतांबर। अब हम एक एग्जाम्पल की दृष्टि से यहाँ पर एक उदाहरण ले रहे हैं कि भाई पीतांबर शब्द है जो पीत प्लस अंबर से बना है, योग से बना है, और जो विष्णु के अर्थ में क्या हो जाता है, रूढ़ हो जाता है। तो यहाँ पर देखो योग हो रहा है पीत और अंबर का, और ये रूढ़ भी हो रहा है किसके लिए, विष्णु के लिए, भगवान विष्णु के लिए ये रूढ़ भी हो रहा है। तो इसलिए दोनों चीज इसमें सम्मिलित हैं, यौगिक भी और रूढ़ भी, इसलिए दोनों से मिलकर बना है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, योग रूढ़ शब्द हो जाएगा। अब अपन कुछ इसी प्रकार के एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे दशानन, हिमालय, जलज और जलद, गजानन, लंबोदर, त्रिनेत्र, चतुर्भुज, घनश्याम, रजनीचर, विषधर, चक्रधर, षडानन, रावण, रावणारी और मुरारी। इन सब का कुछ अन्य अर्थ है इसलिए, और इन सब में क्या है, बहुब्रीहि समास भी है। तो आप ध्यान रखना, समास भी मैंने आपको पढ़ा दिया है कि जिसमें योग रूढ़ हो वो क्या है, बहुब्रीहि समास है। और योग रूढ़ शब्द में क्या होता है, दो या दो से शब्दों का योग भी होता है और उसमें रूढ़ता भी होती है, यानी कि किसी अन्य के लिए रूढ़ बन जाते हैं। अब देखते हैं अपने प्रयोग के आधार पर जो शब्दों के प्रकार हैं वो। अब प्रयोग के आधार पर देखा जाए तो इसमें लिखा हुआ है कि प्रयोग के आधार पर हिंदी में शब्दों के दो भेद होते हैं। पहला विकारी शब्द, दूसरा अविकारी या अव्यय पद। तो मैंने आपको विकारी भी पढ़ा दिए हैं, और अविकारी जो अव्यय पद होते हैं
वो भी मैंने आपको बता दिया है कि अव्यय क्या है। तो आप नेक्स्ट जो पिछली वीडियो है, प्रीवियस वीडियो को भी देख लीजिए, जिसमें मैंने आपको सारे विकारी शब्द और सारे अविकारी यानी अव्यय शब्द भी पढ़ा दिए हैं। तो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है जैसे विकारी शब्द, वे शब्द जिनका रूप लिंग, वचन, कारक और काल के अनुसार परिवर्तित हो जाता है उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। विकारी शब्दों में समस्त संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया शब्द आते हैं। इनका विस्तृत अध्ययन अलग प्रकरण में किया गया है। तो दोस्तों मैंने भी आपको बताया था कि ये जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया हैं, लिंग, वचन, कारक, काल, ये सारे मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में पढ़ा दिए हैं, आप उनको पहले देख लीजिए। तो ये सब क्या है, विकारी शब्द हैं। और विकारी क्यों कहते हैं इनको, क्योंकि इनमें विकार यानी कि इनमें परिवर्तन हो जाता है लिंग, वचन और कारक और काल के अनुसार। और जो अविकारी होंगे उनमें परिवर्तन नहीं होगा, वो इनके उल्टे होते हैं। जैसे आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, अविकारी या अव्यय पद, अव्यय शब्द वे शब्द जिनके रूप में लिंग, वचन, कारक, काल के अनुसार कोई विकार उत्पन्न नहीं होता है, यानी कि परिवर्तन नहीं होता है। इन शब्दों का रूप सदैव वही, दही नहीं है, वही बना रहता है। ऐसे शब्दों को अविकारी या अव्यय शब्द कहते हैं। अविकारी शब्दों में क्या क्या आता है, क्रिया विशेषण आता है, संबंध बोधक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय और विस्मयादि बोधक अव्यय। मैंने आपको सारे अव्यय पढ़ा दिए हैं, 4 के 4 प्रकार। पांचवा प्रकार मैंने आपको इसमें निपात भी पढ़ाया था। जो निपात भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और रीट में तो ये निपात से संबंधित सवाल पूछे ही जाते हैं। तो आप देख लेना, मैंने आपको 5 प्रकार से अव्यय पढ़ाया था और वही अव्यय शब्द जो होते हैं वो अविकारी कहलाते हैं, जिन पर लिंग, वचन, कारक और काल का कोई परिवर्तन या कोई उनमें विकार उत्पन्न नहीं होता है। ठीक इसी प्रकार से देख लीजिए, अर्थ के आधार पर हम निम्न भेद किए जाते हैं। जो शब्द है उनके निम्न भेद किए जाते हैं अर्थ के आधार पर। तो मैं आपको यहाँ पर अर्थ के आधार पर लगभग 9 प्रकार बताऊंगा। फिर उसके बाद अपन कुछ क्वेश्चन और आंसर करेंगे जिसमें आपको भी बताना है। अब देखिए, हम सबसे पहले देखते हैं अर्थ के आधार पर पहला प्रकार। तो देखते हैं अर्थ के आधार पर पहला प्रकार, जैसे इसमें बताया गया है, इसका मतलब है एकार्थी शब्द। अब एकार्थी शब्द कौन से होते हैं ये हम देख लेते हैं। तो इसके नाम से पता चल रहा है कि जिसका एक ही अर्थ हो। ये शब्द जिनका प्रयोग प्राय एक ही अर्थ में होता है एकार्थी शब्द कहलाते हैं। जैसे दिन, धूप, लड़का, पहाड़, नदी। अब दिन है जो वो सिर्फ और सिर्फ दिन के लिए ही प्रयोग में आएगा और उसका कोई और अन्य अर्थ में हम प्रयोग नहीं कर सकते हैं, इसलिए ये क्या कहलाएंगे, एकार्थी शब्द कहलाएंगे। ठीक इसी प्रकार से होता है अनेकार्थी शब्द। अनेकार्थी शब्द का मतलब है जिनका अनेक अर्थ होते हैं। जैसे आप देख लीजिए, यहाँ पर दिए हुए हैं अज, अमृत, कर, सारंग, हरि आदि। अब अज का हम देखें तो इसके अर्थ ब्रह्मा, बकरा, राशि, इस तरह से कई इनके अर्थ होते हैं। तो इस तरह से अमृत के भी कई अर्थ होते हैं, कर के भी कई अर्थ होते हैं, सारंग के भी कई अर्थ होते हैं, हरि के भी कई अर्थ होते हैं। तो आप ध्यान से देख लेना, अनेकार्थी शब्द यानी कि जिनके कई अर्थ, अनेकों अर्थ होते हैं। अब देखते हैं हम पर्यायवाची शब्द। तो पर्यायवाची शब्द में मैंने आपको पढ़ा दिए हैं। तो देखो, ये वो शब्द हैं जिनका अर्थ समान होता है, अर्थात एक ही शब्द के अनेक समानार्थी शब्द क्या कहलाते हैं, पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। जैसे सूर्य, भानु, रवि, दिनेश, भास्कर, ये सब सूर्य के समानार्थी या पर्यायवाची शब्द हैं। तो ये होते हैं पर्यायवाची शब्द। और मैंने आपको इससे सब पहले जो भी वीडियो बनाई है उनमें पर्यायवाची शब्द भी पढ़ा दिए हैं। इसके बाद है विलोम शब्द। तो विलोम शब्द को देखा जाए तो विलोम माने होता है उल्टा। विलोम माने क्या होता है, उल्टा। ये वो शब्द हैं जो एक दूसरे के विपरीत यानी उल्टे होते हैं, अर्थ में होते हैं। ये विलोम या विपरीतार्थक शब्द कहलाते हैं। जैसे रात, दिन या दिन रात, जय, पराजय, आशा, निराशा, सुख, दुख। तो इस तरह से एक दूसरे के उल्टे होते हैं, जो विपरीत अर्थ दर्शाते हैं, वो विलोम शब्द कहलाते हैं। ये भी दोस्तों मैंने आपको एक वीडियो में करा दिए हैं, आप इनको देख लीजिए। इसके बाद है समोच्चारित शब्द या युग्म शब्द। अब समोच्चारित
और युग्म शब्द क्या होते हैं देखिए, यानी कि जिनका समान उच्चारण हो और अर्थ अलग हो। तो आप देख लीजिए, जैसे जिनका उच्चारण समान प्रतीत होता है किंतु अर्थ बिल्कुल भिन्न होता है, ऐसे शब्दों को समोच्चारित शब्द, युग्म शब्द या समरूप ही भिन्नार्थक अर्थ शब्द वाले शब्द कहते हैं। अब जैसे देखा जाए, इसमें अनल और अनिल उच्चारण में समान से लग रहे हैं, लेकिन किंतु अनल का जो अर्थ होगा वो आग होगा और अनिल के अर्थ की बात करें तो क्या होगा, हवा होगा। तो इस तरह से ये उच्चारण में तो समान दिखेंगे, समुच्चारित इसलिए कहा गया है, और भिन्न अर्थक शब्द भी होते हैं, इनका अर्थ भिन्न होता है। उच्चारण में समान, अर्थ भिन्न हो तो समुच्चारित शब्द कहलाएंगे। अब देखते हैं अपन शब्द समूह के लिए एक शब्द। तो वन वर्ड आप इंग्लिश में भी पढ़ते हैं कि वो शब्द जो किसी वाक्य या वाक्यांश या शब्द समूह के लिए एक शब्द बनकर प्रयुक्त होते हैं, उन्हें शब्द समूह के लिए प्रयुक्त एक शब्द कहते हैं। जैसे जिसका कोई शत्रु न हो वो क्या कहलाता है, अजात शत्रु कहलाता है। तो इस तरह से दोस्तों ये हैं वन वर्ड यानी कि शब्द समूह के लिए एक शब्द। ठीक इसी प्रकार से हम देखते हैं समानार्थक प्रतीत होने वाले भिन्नार्थक शब्द। अब ये भी कुछ ऐसे ही हैं जैसे समुच्चारित हैं। अब समुच्चारित में तो उच्चारण समान होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, समान अर्थ प्रतीत होता है और अर्थ उनका बिल्कुल भिन्न होता है। तो जैसे आप देख लीजिए कि ये शब्द मोटे रूप में समान अर्थ वाले प्रतीत होते हैं, किंतु उनमें अर्थ का इतना सूक्ष्म अंतर होता है कि उन्हें अलग करना संदर्भ में ही प्रयुक्त करना पड़ता है। जैसे आप उदाहरण के तौर पर हमने यहाँ पर लिया है अस्त्र और शस्त्र। तो अस्त्र और शस्त्र हैं, दोनों अर्थ में देखें तो एक समान से लग रहे हैं, लेकिन ये भिन्न अर्थ वाले होते हैं। जैसे अस्त्र शब्द उन हथियारों के लिए प्रयुक्त होता है जिन्हें फेंक कर वार किया जाता है, जैसे तीर, बम, बंदूक। यानी कि तीर है, इसको भी फेंक कर, बम को भी फेंक कर और बंदूक को भी अपने से दूर फेंक कर हम वार करते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं, अस्त्र कहलाते हैं, पर हैं हथियार ही। दूसरे देखो शस्त्र, जबकि शस्त्र उन हथियारों को कहते हैं जिनका प्रयोग पास में रखकर ही किया जाता है, यानी कि हाथ में रखकर, अपने पास रखकर किया जाता है। जैसे आप देख लीजिए लाठी, तलवार, चाकू, और इस तरह से ये होते हैं शस्त्र, या भाला भी हम कह सकते हैं, जिनको हम हाथ में लेकर प्रयोग में लेते हैं, उन हथियारों को शस्त्र कहते हैं। शस्त्र का मतलब हाथ सहित। अब आप देख लीजिए नेक्स्ट है अपना आठवां, अर्थ के आधार पर आठवां जो शब्द रूप है, शब्द के प्रकार हैं, वो देख लीजिए। वे शब्द जो किसी एक समूह का बोध कराते हैं वो समूहवाची शब्द कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, समूहवाची, उन्हें समूहवाची शब्द कहते हैं। जैसे अब मैं कुछ आपको समूहवाची शब्द बता रहा हूं। जैसे गट्ठर है, वो लकड़ी और किताबों का होता है। गुच्छा पुस्तक और अंगूरों का होता है। खंड माफिया या डाकुओं का होता है। और जोड़ा जूतों का या हंसों का होता है। जत्था यात्रियों का या सत्याग्रहियों का होता है। झुंड पशुओं का, टुकड़ी सेना की, और ढेर अनाज का होता है। ठीक इसी प्रकार से हम नेक्स्ट देखते हैं। तो इसमें बताया गया है कि पंक्ति जो होगी मनुष्य और हंसों की होगी। ऐसे भीड़ भी समूहवाचक है। जो मनुष्य की होगी माला फूलों की या मोतियों की होगी। और श्रृंखला मानव या लोह, रेवड़ भेड़ बकरियों का, समूह मनुष्यों का। तो इस तरह से ये क्या है, ये समूहवाची शब्द हैं जो मैंने आपको बताए हैं। कई बार इनसे संबंधित पूछ लिया जाता है कि श्रृंखला किससे संबंधित होती है, तो आपको ऑप्शन दे देगा मनुष्य और फूल, अनाज, पशु, जूते, इस तरह से दे देगा। तो जो श्रृंखला होगी वो मानव और लोह से संबंधित होगी। तो इसके बाद है लास्ट अपना जो प्रकार है अर्थ के आधार पर, वो है ध्वन्यार्थक शब्द, यानी कि जिनमें ध्वनि आती है। अलग अलग प्रकार की क्या आती है, ध्वनि आती है। तो दोस्तों यहाँ तक जब आप पढ़ लेते हैं तो शब्द जितने भी प्रकारों के हैं वो हम सब यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं। तो दोस्तों ध्वन्यात्मक शब्द जिनका अर्थ ध्वनि आधारित होता है। कैसा होता है, ध्वनि आधारित होता है। अब पहले अपन देखते हैं पशुओं की बोलियों की ध्वनियों से संबंधित। तो यहाँ पर कुछ पशुओं की बोलियां बताई हुई हैं। जैसे डकारना बैल से संबंधित है। चिंगाड़ना हाथी से संबंधित है। फफकारना सांप से संबंधित है। मिमियाना भेड़ बकरी से संबंधित है। रंभाना गाय से संबंधित है।
गुंजारना भोरा से संबंधित है, और टर्राना मेंढक से संबंधित है, म्याऊ बिल्ली से संबंधित है, बबलाना बलबलाना ऊंट से संबंधित है, और हुआ हुआ कौन करता है, गीदड़ करता है, गीदड़ से संबंधित है। तो दोस्तों ये कुछ बोलियां थी पशुओं की जो ध्वन्यात्मक शब्द के अंतर्गत आते हैं। ठीक इसी प्रकार से नेक्स्ट देखते हैं हम पक्षियों की बोलियों। तो पशुओं पक्षियों की बोलियां भी इसी तरह से होती है। कूंजना, कूंजना कौन करते हैं, बतख और कुर्जा करते हैं, यानी कि बतख और कुर्जा जब बोलते हैं तो उनको क्या कहते हैं, कूंजना कहते हैं। कुकड़ू, कुकड़ू कू, तो ये सब आप जानते हैं कि कुकड़ू कू कौन करता है, मुर्गा करता है। चीखना जो आवाज है वो बाज से संबंधित है, और हु की आवाज कौन करता है, उल्लू करता है। ठीक इसी प्रकार से हम देखें, काव काव कौवा करता है, गुटर गू कबूतर से संबंधित है, टेंट टेंट तोता से संबंधित है, कुहुकना कोयल से संबंधित है, चहचहाना चिड़िया से संबंधित है, मेयो मेयो मोर से संबंधित है। तो दोस्तों ये जो मैं आपको बता रहा हूं ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, इनको हर कोई आपको बताएगा नहीं। तो दोस्तों मैं आपको हर चीज बताते हुए चल रहा हूं, आप इनको ध्यान से देख लीजिए। नेक्स्ट है अपना जो शब्दों का प्रकार है वो है जड़ पदार्थों की ध्वनियां। जैसे अर्थ के आधार पर कड़कड़ाना बिजली से संबंधित है, खड़खड़ाना दरवाजे से संबंधित है, छुक छुक रेलगाड़ी से संबंधित, टिक टिक घड़ी से संबंधित है, और गरजना बादल से संबंधित है, किटकिटाना दांतों से संबंधित है। और इसी तरह से अब देख लीजिए, खनखनाना रुपया से संबंधित है, टनटनाना घंटा से संबंधित है, फड़फड़ाना पंख से, और खड़खड़ाना पंखे से। अब अन्य शब्दों की हम जब बात करें इसमें अर्थ के आधार पर, तो छलछलाना, लहलहाना, दमदमाना, चमचमाना, जगमगाना, फहराना और लपलपाना, ये भी क्या हैं, शब्द हैं जो ध्वनि से संबंधित हैं। अब अपन कुछ यहाँ पर कर लेते हैं अभ्यास प्रश्न। 4 अभ्यास प्रश्न करेंगे केवल, जिससे आपको इनसे संबंधित जो भी बात की है हमने उससे थोड़ा बहुत आपको समझ में आ जाए कि हम क्या समझ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं। तो इसमें देखिए, एक पहला सवाल है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है। तो तत्सम शब्द की बात की गई तो तत्सम का मतलब होता है कि जो संस्कृत से मिलते जुलते हों या संस्कृत के ही शब्द हों, वर्ड हों, जो हिंदी में प्रयुक्त किए जाते हैं। जैसे उल्लू, ऊंट, गधा, घोटक। अब आप सबको पता लग रहा होगा कि घोटक जो है वो ही एक तत्सम और संस्कृत से संबंधित शब्द है, और जिसका हम तद्भव देखें तो क्या होता है, घोड़ा होता है। अब हम उल्लू, ऊंट और गधे की बात करें तो ये सब तद्भव शब्द हैं। उल्लू का जो तत्सम होगा वो उलूक होगा, और ऊंट का उष्ट्र होगा, और गधा का गर्दभ होगा। तो इस तरह से जो तत्सम होगा वो घोटक है, जो घोड़े से संबंधित है, यानी कि उसका तत्सम क्या होगा, घोड़ा होगा। नेक्स्ट देखते हैं, अपन तद्भव से संबंधित भी एक सवाल कर लेते हैं। जैसे आपको दिखाई दे रहा है कि निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है, अग्नि, ईख, दधि और नयन। अब आप बताइए कि जो अग्नि है इसका जो तद्भव है वो आग होता है, आप सबको पता है। और ईख है जो, इसकी बात बाद में करेंगे। दधि जो होती है उसका मतलब दही होता है, और नयन जो होता है उसका मतलब आंख होता है। तो देखो, आंख, दही और आग ये सब तद्भव हैं, लेकिन यहां पर जो दिए हुए अग्नि, दधि और नयन ये सब क्या है, तत्सम है। तो यहाँ तद्भव की बात की गई, तद्भव पूछ रहा है, तो ईख जो होगा वो क्या होगा, तत्सम तद्भव होगा। अब जब हम ईख की बात करते हैं तो ईख का हमको पता होना चाहिए कि तत्सम क्या है। तो ईख का जो तत्सम होगा वो इष्ट होगा। क्या होगा, वो इष्ट होगा। तो इस तरह से आप ध्यान रखना कि तत्सम और तद्भव क्या होता है। और आप इससे पहले तत्सम और तद्भव की एक वीडियो है जिसमें मैंने आपको 8 या 7 नियम बताए हैं, उनकी आधार पर, ट्रिक्स और टिप्स के आधार पर आप तत्सम और तद्भव में तो कभी भूल कर ही नहीं सकते। नेक्स्ट देखते हैं अपना सवाल, जैसे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, निम्नलिखित में से देशज शब्द कौन सा है। अब देशज शब्द वो होते हैं कि जो किसी क्षेत्र विशेष में प्रचलित हो गए हैं, वो शब्द क्या हैं, देशज शब्द कहलाते हैं। तो यहाँ जब हम देशज शब्द की बात करते हैं तो घेवर क्या है, यहाँ देशज शब्द है, ये किसी विशेष क्षेत्र में ही बोला जाता है, बाकी कहीं नहीं।
तो इस तरह से देशज शब्द क्या है, घेवर है। बाकी बेल, मिष्ठान, खीर, ये सब क्या है, तत्सम, तद्भव या विदेशज शब्द से संबंधित हैं। इसी प्रकार से हम नेक्स्ट और लास्ट देखते हैं अपना चौथा जो सवाल है, योग रूढ़ शब्द से संबंधित। तो मैंने आपको बताया था योग रूढ़ शब्द भी होते हैं। तो मैंने आपको एक तो बताया था रूढ़ शब्द, एक तो बताया था मैंने आपको रूढ़ शब्द, एक बताया था यौगिक शब्द या योग शब्द, एक बताया था मैंने तीसरा योग रूढ़ शब्द। अब जब योग रूढ़ शब्द की बात, रूढ़ की बात करें तो उसमें रूढ़ता होती है, यानी कि कोई अर्थ उसका होता नहीं है, कोई शब्द जिसके लिए बना है वो वही होता है। यदि उसको हम अर्थ कर अलग अलग करते हैं तो उसका कोई अर्थ नहीं रहता है। योग में क्या होता है, दो से अधिक शब्द आपस में यौगिक योग कर लेते हैं, जुड़ जाते हैं और उनको अलग भी करते हैं जब भी उनका कोई ना कोई अर्थ होता है, जैसे विद्यालय, और रूढ़ में जैसे पेड़। अब इसी प्रकार से मैंने आपको बताया था कि योग रूढ़ शब्द जो होते हैं जिनमें योग भी होता है और रूढ़ता भी होती है। तो मैंने वहां पर एक सवाल बताया था पीताम्बर से संबंधित। क्या बताया था, पीताम्बर से संबंधित। तो पीताम्बर पीता प्लस अंबर के संबंधित होता है, या पीता प्लस अंबर से के योग से बनता है। अब योग तो उसमें हो गया, अब रूढ़ता कैसे उसमें कि पीताम्बर हम किसके लिए लेते हैं, विष्णु भगवान के लिए लेते हैं, तो इसलिए वो क्या हो गया, रूढ़ता आ गई उसमें। इसी प्रकार से ऐसा कौन सा शब्द है कि जिसमें योग रूढ़ शब्द है। अब आपको सबको पता है कि गजानन क्या है, इसमें योग रूढ़ शब्द है और गजानन का मतलब होता है गणेश। तो इसमें गज प्लस आनन, इस तरह से इसका योग होगा दो शब्दों का, तो इसलिए योग होगा। और रूढ़ता इसलिए होगी क्योंकि ये गणेश जी के लिए ही प्रयुक्त होता है गजानन। और इसमें समास जब देखें तो इसमें बहुब्रीहि समास होगा। बाकी दूध वाला ये यौगिक शब्द है जिसमें वाला प्रत्यय लगा है। विद्यालय इसमें संधि हुई है। और आकाश ये भी योग रूढ़ शब्द नहीं है। तो दोस्तों आकाश जो है वो रूढ़ शब्द है। आकाश को हम अलग अलग करें तो इसका कोई और अर्थ नहीं होगा। तो दोस्तों इस तरह से अपने ये जो शब्दों से संबंधित या शब्द रचना से संबंधित क्लास थी वो पूर्ण होती है, 23 नंबर क्लास। इसके बाद अपने 24 नंबर क्लास में नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे, उसको भी आप पढ़िए। तो दोस्तों मैं आपको पूरी ही हिंदी व्याकरण कराकर रहूंगा। दोस्तों आपको कितना समझ आया आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।